नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल के अंदर हार्दिक स्वागत है। मोस्ट वेलकम। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको जो भजन संध्या होती है तो उसके अंदर अगर कई बार आवाज़ कम मिलती है तो बैकग्राउंड भराव के लिए, यानी कि बैकग्राउंड के अंदर जो वॉइस कम होती है तो उसके भराव के लिए आज एक वीडियो बनाया है मैंने आपके लिए। तो आप बिना स्किप करिए आप मेरी वीडियो को शुरू से एंड तक देखिए ताकि आपको अच्छे से पूरा समझ में आ जाए। वीडियो हो सकता है लंबा हो जाए तो प्लीज़ सभी दोस्तों से निवेदन है, टाइम निकाल के आप इस वीडियो को पूरा देखिए। शुरू से एंड तक आप देखोगे तो भी आज आपको समझ में आएगा, वरना आपको इसे समझ में नहीं आने वाला है। तो इस वीडियो के अंदर आज मैं आपको बारीकी से पूरी डिटेल बता रहा हूँ कि आप किस तरीके से मेरे बताए हुए अनुसार आप प्रोग्राम को सेटलमेंट करोगे, साउंड को लगाओगे तो आपको बिल्कुल एकदम लाजवाब क्वालिटी आपको देखने को मिलेगी। तो गाइज आशा करता हूँ आपको मेरे वीडियो सभी पसंद आते हैं। तो ये जो वीडियो बनाता हूँ सिर्फ मैं आप ही लोगों के लिए बनाता हूँ। तो गाइज हमारे चैनल को आप अगर नहीं हो तो सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और कमेंट्स करना नहीं भूलते। सो गाइज चलते हैं वीडियो की तरफ। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि अगर जब भी अपन साउंड सिस्टम लगाएं, जब भी अगर अपन साउंड सिस्टम लगाते हैं तो कई बार क्या होता है 2 स्पीकर, 4 स्पीकर, 5 स्पीकर, 10 स्पीकर भी लगा दे तो भी अपने जो सिस्टम तो लगता है, सिस्टम के अंदर जैसे अपन स्टेज पे लगाते हैं 4 स्पीकर इधर लगा दिए, 4 इधर लगा दिए और मॉनिटर लगा दिए, 4 4 8 2 10 हो गई मान के चलो। अब ग्राउंड के अंदर तो आवाज़ रही नहीं, पूरा वॉल्यूम स्टेज की तरफ आ गया। तो मेरे कहने का मतलब ये है कि जैसे अपन 3 और 3 6 3 स्पीकर इधर लगा दो और 2 स्पीकर आप बैक में, यानी कि जो श्रोतागण होते हैं, जो पब्लिक होती है, जो मंच के सामने वाला हिस्सा होता है, तो जहाँ पब्लिक बैठती है वहाँ पे आप स्पीकर को लगाइए। स्पीकर को अगर आप चाहो तो कोशिश यही करो कि आप स्पीकर को स्टेज के पीछे की साइड से थोड़े तिरछे लगाओ। किधर की तरफ? अपने जो श्रोतागण बैठते हैं, सुनने वाले पब्लिक बैठती उधर की तरफ मुँह करके। तो उससे क्या होगा कि आपको स्पीकर का वॉल्यूम है ना स्टेज पे भी मिलेगा, स्टेज के साथ पब्लिक में मिलेगा, तो दोनों तरफ आपको वॉल्यूम देखने को मिलेगा। तो इसके अंदर ये है कि जैसे आप जैसे स्पीकर लगाओगे तो स्टेज पे पूरा भरपूर वॉल्यूम मिलेगा और अपने जो ग्राउंड है उसके अंदर भी आपको पूरा भरपूर वॉल्यूम मिलेगा। तो कोशिश ये करा करो, अगर जैसे कभी बार बड़े प्रोग्राम होते हैं तो उनके अंदर अपन ऐसे ही करते हैं। कई क्या करते हैं जैसे स्टेज के जैसे अपन स्टेज से लगाते हैं 10 से 12 फुट पे स्पीकर लगा दिए, स्पीकर लगाने के बाद उससे भी 10-12 फुट 2 या 4 स्पीकर लास्ट में पब्लिक के लिए दे देते हैं। तो उससे क्या होता है जैसे स्टेज पे तो वॉल्यूम नहीं आएगा, पब्लिक में तो वॉल्यूम मिल जाएगा आपको अच्छा खासा, कोई दिक्कत नहीं है। मगर आप पीछे की तरफ स्पीकर लगाओगे ना, स्टेज के जस्ट पीछे साइड में थोड़े तिरछे करके, तो उससे क्या होगा स्टेज पे वॉल्यूम मिलेगा, पब्लिक में वॉल्यूम मिलेगा। तो गाइज मैं आपको ये समझाना चाह रहा हूँ कि पब्लिक के लिए भी वॉल्यूम बहुत ज़रूरी है। ये नहीं कि आप पूरी स्पीकर आप मंच पे लगा दो, मंच पे नहीं लगानी है आपको, क्योंकि अगर मंच पे लगाओगे तो ग्राउंड में जो भराव होता है, जो ग्राउंड में जो सूखापन होता है ना, वो आपको ऐसे देखने को मिलेगा। अगर आप मेरे कहे अनुसार आप चल रहे हो तो आपको जो ग्राउंड के अंदर बिल्कुल मतलब जो स्टेज पे वॉल्यूम है वही वॉइस आपको ग्राउंड के अंदर सुनाई देगी। तो गाइस इसके अलावा अगर आप लगा रहे हो जैसे 3 स्पीकर इधर, 3 स्पीकर इधर, 4 स्पीकर 4, जितने भी आपके पास स्पीकर है, मान लीजिए आपने 10 स्पीकर लगा दिए, सपोज करो आपने 10 स्पीकर लगा दिए, उसके बाद भी आपका ग्राउंड के अंदर भराव नहीं मिल रहा, ग्राउंड के अंदर वॉल्यूम नहीं जा रहा, ग्राउंड के अंदर आवाज़ नहीं जा रही स्पीकर की, तो फिर आप क्या करोगे? तो ये तो एक मतलब लफड़ा हो गया ना आपके लिए। तो इसके अंदर इसका एक और उपाय है आपके लिए। सपोज करो आपके पास 10 स्पीकर है ही नहीं, कहाँ से लगाओगे आप बताओ? आपके पास सपोज करो 4 स्पीकर है, 2 मॉनिटर है, या फिर 4-6 स्पीकर है, 2 मॉनिटर है, फिर क्या करोगे? तो इसका एक और सॉल्यूशन है। इसके अंदर आपको करना क्या है कि जैसे अगर आपको स्टेज पे 4 स्पीकर 2 मॉनिटर आप स्टेज पे दे सकते, ठीक है, और बचे 2 स्पीकर को आप जस्ट स्टेज के पीछे दे दो, ठीक है। अगर आपके पास 12 इंची है तो वॉल्यूम कम मिलेगा, इतना ध्यान रखना।
15 इंची है तो वो वॉल्यूम ज़्यादा मिलेगा। अगर 12 इंची स्पीकर आवाजा के स्पीकर है तो आपको वॉल्यूम कम देखने को मिलेगा। तो आप 2 स्पीकर तो लगा दो स्टेज के पीछे जस्ट, और 2 स्पीकर आप दोनों तरफ स्टेज के लिए लगा दो। 2 स्पीकर इधर पब्लिक की तरफ चले जाएंगे और 4 स्पीकर स्टेज पे रह जाएंगे और 2 मॉनिटर स्टेज पे रह जाएंगे। तो उसके बाद भी अगर वॉल्यूम नहीं मिले तो फिर क्या करें, ये और फिर बात। अगर उससे भी आपको ज़्यादा वॉल्यूम चाहिए, स्टेज का तो काम हो गया कंप्लीट, मगर मंच के सामने जहाँ पब्लिक बैठती है, जहाँ श्रोतागण बैठते हैं, वहाँ के लिए क्या करना पड़ेगा? तो वहाँ के लिए आपको कुछ नहीं करना, वहाँ के लिए आपको हॉर्न वापसी देना है। हॉर्न वापसी मतलब समझते हो आप? हॉर्न वापसी का मतलब होता है कि आपको दोनों कोने पे, स्टेज के दोनों कोने पे, जैसे अभी मैं बैठा हूँ तो एक हॉर्न इधर लगाना है, एक हॉर्न इधर लगाना है, यानी कि स्टेज के जहाँ श्रोतागण बैठते हैं ना, श्रोतागण के भी जस्ट पीछे 10 फुट दूर, मतलब स्टेज से मान के चलो आप 30 फुट। अब 30 फुट क्यों बता रहा हूँ मैं आपको, 20 फुट भी बता दूं, 15 फुट भी बता दूं, 10 फुट भी बता दूं। 30 फुट बताने का कारण क्या है, क्योंकि हॉर्न सीटी लेते हैं। अगर आप पास में लगाओगे तो आपके हॉर्न ना सीटी लेंगे, तो सीटी लेंगे तो आपको प्रोग्राम खराब होगा, प्रोग्राम खराब होगा तो आपको मज़ा नहीं आएगा, पार्टी पैसे नहीं देगी आपको। तो हॉर्न को जितना दूर हो सके, कम से कम है 25 से 30 फुट, स्टेज से 25 से 30 फुट, स्टेज के जहाँ पब्लिक बैठती है पब्लिक के पीछे, स्टेज के मतलब जस्ट सामने जो अपन कोने पे स्पीकर लगाएंगे वहाँ से भी 15 फुट दूर, पब्लिक के लास्ट में। अगर पाइप पांडाल बना हुआ है तो पाइप पांडाल के अंदर दोनों तरफ एक इधर एक इधर एक एक हॉर्न, वो भी आवाजा का होना चाहिए अपने। वो गोल वाली तुरी आती है ना, वो मत लगा देना जो अपन डीजे में लगाते हैं, वो ज़्यादा सीटी लेगी, उसका वॉल्यूम तो आपको ज़्यादा मिलेगा मगर वो ज़्यादा सीटी लेगी, क्योंकि उसके अंदर वॉल्यूम फिल्टर को नहीं आता, डायरेक्ट ही आप हॉर्न की आवाज़ डायरेक्ट फेंकेगा वो। और आवाजा के अंदर केप होती है, उसके अंदर तो केप में साउंड उसके टकराएगा, टकराने के बाद फिल्टर होकर फिर वापस उसका आपको वॉइस देखने को मिलेगी, अलग ही वॉइस आएगी उसकी। तो मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि अगर ग्राउंड भराव के लिए आपको साउंड देखना है ना, वॉल्यूम देखना है, तो उसके लिए आपको यही करना पड़ेगा। आपको दोनों कोने के अंदर एक एक हॉर्न लगाना पड़ेगा, और एक एक हॉर्न लगाने के बाद आप भले स्पीकर की आवाज़ कम कर दो, हॉर्न की बढ़ा दो, और हॉर्न की आवाज़ आपको इतनी ही बढ़ानी है ताकि आपका माइक विसल नहीं ले, सीटी नहीं ले। अगर आप हद से ज़्यादा हॉर्न की आवाज़ बढ़ा दोगे ना तो आपका माइक सीटी लेने लग जाएगा, फिर आपका प्रोग्राम किरकिरा हो जाएगा। तो आपको स्पीकर का वॉल्यूम खोलना है, पहले आपको अपना हॉर्न का वॉल्यूम बढ़ा लेना है जहाँ तक सीटी नहीं ले, माइक को चेक कर लेना, ठीक है। उसके बाद आपको अपने स्पीकर का वॉल्यूम बढ़ाना है, समझे मेरी बात। हॉर्न का वॉल्यूम फिक्स कर दिया, मशीन का एक मशीन अलग से लगेगी हॉर्न की, छोटी मशीन कोई सी मान लो 60 वाट 70 वाट 75 वाट जो भी है, आप उसको लगाना पड़ेगा आपको, तो उससे आप अपना वॉल्यूम कंट्रोल कर सकते हो। तो उसके लिए आपको वॉल्यूम का मतलब पूरा ध्यान रखना पड़ेगा। वॉल्यूम को आप अपने हिसाब से कंट्रोल करो और उस तरीके से हॉर्न की आवाज़ खोलो। हॉर्न की आवाज़ खोलने के बाद अपने जो स्पीकर होते हैं दोनों तरफ के, उनकी आवाज़ बढ़ाओ, ठीक है। उनकी आवाज़ बढ़ाने के बाद उसके बाद में बचे अपने 2 स्पीकर पीछे के, अपने हॉर्न की आवाज़ बढ़ा दी, दोनों स्पीकर यानी कि 2 इधर या 4 इधर, जैसे भी आप स्पीकर लगाना चाहते हो। बड़े प्रोग्राम में कई क्या है ज़्यादा स्पीकर लगते हैं और आपको वॉल्यूम कम देखने को मिले, साउंड मतलब कम देखने को मिले, वॉइस कम मिले, ग्राउंड के अंदर आवाज़ नहीं है, बड़ा प्रोग्राम 2 की जगह आप 4 हॉर्न भी लगा सकते हो, कोई इशू नहीं है इसके अंदर, ठीक है। 4 हॉर्न लगा सकते हो। जैसे बड़े बड़े पांडाल होते हैं 100-200 फुट की, कितने भी काफ़ी चौड़े होते हैं बड़े प्रोग्राम, तो उनके अंदर आप हॉर्न लगा के अपने मतलब भराव दे सकते हो, ग्राउंड के अंदर वॉइस दे सकते हो। अपने जो माइक होता है, सॉरी जो हॉर्न होता है, उसके जरिए आप अपने श्रोतागण को आवाज़ दे सकते हो। तो उसके अंदर आप इस तरीके से ग्राउंड के अंदर वॉल्यूम दे सकते हो। उस तरह के माइक लगा दिया, उस तरह के अपने को स्पीकर लगा दिए। स्पीकर लगाने के बाद फ्रंट वाले स्पीकर बचे, माइक का वॉल्यूम सेट करो, पहले स्पीकर के सेट करो। उसके बाद जो बैक के अंदर अपने जो स्पीकर रखे ना, 2 या 4 जो भी आप रखते हो, बैक स्टेज के पीछे की तरफ साइड में जो स्पीकर लगाते हो आप, उनको लास्ट में जैसे आप माइक चेक कर रहे हो तो माइक चेक करते समय उनका वॉल्यूम बढ़ाओ। आप उनका वॉल्यूम इतना बढ़ाओ कि आपका माइक सीटी नहीं ले,
मेरी बात समझे आप। उस हिसाब से आपको वॉल्यूम बढ़ाना है कि आपको माइक सीटी नहीं लगे, क्योंकि वो सबसे करीब रहेंगे, आपके माइक के सबसे करीब रहेंगे। क्योंकि अगर आप माइक हाथ में रखोगे जैसे अपन आप ऐसे गाते हैं, ठीक है, तो इधर स्पीकर रह गया, इधर भी स्पीकर रह गया, तो जस्ट सामने वाले स्पीकर है वो आपका सीटी नहीं लेगा, वो सामने वाले आपकी सीटी नहीं लेगा, हॉर्न भी आपका सीटी नहीं लेगा। मगर जो आपके जस्ट पीछे स्पीकर रखे हैं वो आपके स्पीकर वही ज़्यादातर वही सीटी लेंगे आपके, क्योंकि माइक है, आपका माइक है, ये जस्ट पीछे जाएगा, इसका इधर मुँह करोगे तो सीटी लेगा, इधर मुँह करोगे सीटी लेगा। तो उन दोनों का स्पीकर का वॉल्यूम आपके जस्ट सामने स्पीकर रखे हैं, जस्ट सामने आपके 30 फुट पे हॉर्न लगा हुआ है, तो उन सबसे वॉल्यूम कम रखना है, उनका वॉल्यूम इतना ही रखना है कि आपका माइक सीटी नहीं ले, मतलब आपका माइक सीटी नहीं लेना चाहिए। तो आप उस अनुसार आपका साउंड सेट करो और उसी तरीके से आप अपने प्रोग्राम को बेहतरीन बना सकते हो। तो इसके अंदर आपको आज जो मैंने बात बताई है आपको आसानी से समझ में आ गया होगा। अगर आपको स्टेज पे और भी ज़्यादा वॉल्यूम देना है तो आप 2 की जगह 4 मॉनिटर आप रख सकते हो। अगर बड़ा प्रोग्राम है तो आप 15 इंची मॉनिटर लगाइए, 15 इंची मॉनिटर 2 और 2 4 दोनों तरफ 2-2 स्पीकर मॉनिटर के रख दो 15 इंची स्पीकर के, तो आपको स्टेज पे भी क्वालिटी आपको बेहतरीन देखने को मिलेगी। और जाहिर सी बात है बड़े प्रोग्राम होते हैं तो आप समझते हो 12 इंची तो वैसे लगते हैं, 2 या 4-6 लगाते हैं, मगर उसके बाद में आपको 15 इंची स्पीकर टॉप लगाना ही पड़ेगा। टॉप लगेंगे, 15 इंची मॉनिटर लगेंगे, तो आप इस तरीके से आपके पास जितना सामान है ना उसी तरीके से आप अपनी व्यवस्था कर सकते हो। जितना सामान होगा उतने बड़े आप प्रोग्राम लोगे, जाहिर सी बात है। तो आप अपने सामान को जिस तरीके से जितना आपके पास सामान है ना उसी तरह का वॉल्यूम आप सेट कर सकते हो। तो आशा करता हूँ गाइज आज जो मैंने इस वीडियो के माध्यम से आज मैंने बताया है कि आप किस तरीके से साउंड भराव दे सकते हो ग्राउंड के अंदर, किस प्रकार के से आप अपने जो सिंगर होते हैं, इंस्ट्रूमेंट होते हैं, उनको आप कुछ कर सकते हो। कम साउंड के अंदर, कम स्पीकर के अंदर आप ग्राउंड के अंदर भराव दे सकते हो। अगर आपके पास 2 स्पीकर है और 2 मॉनिटर है, ग्राउंड में क्या देना है, कुछ भी नहीं देना ना, क्या करोगे? उसका भी एक ही इलाज है, बस लास्ट में जाके 30 फुट पे जाके आप हॉर्न लगा दो। आपके पास एक हॉर्न है तो कोई बात नहीं है, 2 तो और अच्छी बात है, 2 हॉर्न लगा दो दूर जाके, आपको एकदम सुपर क्वालिटी में आपको वॉल्यूम देखने को मिलेगा श्रोतागण के पास में। स्टेज पे आपके 2 मॉनिटर हो गए, 2 स्पीकर हो गए और पीछे वही हॉर्न लगा दो। हॉर्न लगाने के बाद में आपको पीछे तो आपको देखना ही नहीं कि वॉल्यूम आ रहा है नहीं आ रहा, बस वो एक हॉर्न या 2 हॉर्न जो आप लगाओगे उसी से उनका श्रोतागण का उनका काम हो जाएगा 1 नंबर, ये मान के चलो। मगर आपका हॉर्न का वॉल्यूम आपके हाथ में, कंट्रोल आपको करना है वहाँ बैठ के कि सीटी नहीं ले। इसी प्रकार आपको हॉर्न का वॉल्यूम आपको बढ़ाना है। तो गाइस आशा करता हूँ आज का वीडियो आपको मेरा बहुत पसंद आया होगा। ऐसे ही नए नए वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और कमेंट्स करें, ताकि बारी बारी से ऐसे वीडियो आपको मेरे नोटिफिकेशन के जरिए आपको प्राप्त होते रहें। तो गाइस मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय श्री राम।